वीडियो में साउंड इफेक्ट्स उतना ही इंपॉर्टेंट है जितने तुम्हारे सर के बाल, क्योंकि सपाट होना चॉइस नहीं मजबूरी है। हाँ जी मित्रों, पर यार तुम इतना दूर क्यों हो, जरा पास आओ। सुना? अरे जूम वाला साउंड इफेक्ट, इसको कहते हैं हुश। इसे एडिटिंग के दौरान वीडियो में होने वाले मूवमेंट्स में चिपकाया जाता है। हाँ, लेकिन थूक से नहीं, किसी भी एडिटिंग सॉफ्टवेयर से। जिससे मुझे याद आया, अगला साउंड इफेक्ट इतना इंपॉर्टेंट है जितना तुम सब मेरे लिए। इस साउंड इफेक्ट का नाम है राइजर। जहां भी इंटेंसिटी बिल्ड करनी हो या कुछ इंपॉर्टेंट बोलने वाले हो, इसे ड्रॉप कर दो। अभी जो तुमने साउंड इफेक्ट सुना उसे कहते हैं हिट्स। इस साउंड को हमेशा परिस्थिति के हिसाब से चुनना, जैसे एकता कपूर के सीरियल में मजाक था। और सुनो, ऐसे ज्ञान के लिए चैनल को कर लो सब्सक्राइब, वरना ये कभी नहीं जान पाओगे कि